फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत ही खुशहाल और अच्छे होंगे। आज मैं यूएस के एक दूसरे पार्क में आई हूँ। शाम के 6:45 बजे हैं। मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि यूएस के सारे पार्क कैसे हैं। एक एक करके सब कवर करेंगे। आज अब दूसरे को कवर करते हैं। चलो फिर साथ में घूमने चलते हैं। ये इस पार्क का किड्स प्ले एरिया है, लेकिन पिछले के कंपैरिजन में बहुत ही बड़ा है। ये इस पार्क का पिकनिक एरिया है, जहाँ पे लोग अपनी बर्थडे एंड वीकेंड पार्टीज करते हैं। ये पार्क बहुत ही बड़ा है और ये 38 एकड़ की लेक के अराउंड बना हुआ है, इसलिए यहाँ पे शाम बिताना बहुत ही अमेजिंग रहता है। जब ठंडी ठंडी हवा चल रही हो और ऐसे पुल पे आके खड़े हो जाओ, मानो कि तुम बस नेचर के साथ हो। ये लोग फ़िशिंग कर रहे हैं। फ़िशिंग यहाँ की एक बहुत ही कॉमन हॉबी है और समर बहुत लोग आते हैं यहाँ पे फ़िशिंग के लिए। यहाँ नेचर एंजॉय करने का अच्छा मौका मिलता है, इसलिए मन करता है कि यहाँ बस चलते ही रहो और हवा को एंजॉय करो बस। इस बार तो जैकपॉट ही लग गया। हिरन देखने का मौका मिला, वो भी बहुत पास से। डर लग रहा था उसके पास से क्रॉस करने में, लेकिन बहुत मज़ा भी आ रहा था कि इतने पास से देखने का मौका मिला है। कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। वीडियो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करें। बाय बाय, टेक केयर।